मम्मी कहाँ गए? मम्मी छाता पे हो बैठल ही। कुछ करिए। कौची कर में लोन 200 रुपया 200 रुपया देना। कौन वाला? कौन वाला? हाँ। नेटी ले में दिलियो हाल। अच्छा वो वाला तो अभी एक कहा है वो वाला? 1-2 दिन रुका। 1-2 दिन आरू कौन लोन चावल मंगावेला, हमारे चावल खत्म हो गए। तभी तो हो ना। वैसे करे लगा हम बताओ, तोरा इमरजेंसी में काम चला दे तू ना दे। हाँ बताओ ना, लो ना 200 लो ना। 200 रुपये ना है तोरा ही करे लगनी है तू अथी दे देना जो कि हम चुराइनी है। लाही ना कम है, वैसे वैसे ना करे तोरा देवे के मन ना कर। लो ना चावल खत्म हो ले हमरा ना हो रातोल तो दे देती अल्लाह ना चाहिए पिया ना पहले चाय बना पीबो, चाय बना के फुसला ना कुछ देखियो। ठीक हो लो पैसा।